पिंजरे में बंद पंछी भी मुस्कुराता है, क्योंकि दुनिया को दर्द नहीं, बस तमाशा नजर आता है। आसमान उसी का है जो उड़ने की हिम्मत करे, वरना हर पंछी के हिस्से में दाना और पिंजरा ही आता है। पंछी ने सिखाया एक कड़वा सच, उड़ान मुफ्त नहीं होती, पहले डर मरता है। कुछ लोग पंछी की तरह आजाद दिखते हैं, पर अंदर से उनके पर भी जिम्मेदारियों से कटे होते हैं। डाली टूटी तो पंछी रोया नहीं, क्योंकि उसने जिंदगी को गिरकर उड़ना सिखा दिया।